तो हाल है गाइस, क्या हाल चाल है। आज मैं लेके आया हूँ TMO का DLA 8 कूलिंग फैन। तो मैंने ये दराज से मंगवाया है। इसकी अब करते हैं अनबॉक्सिंग। तो जुड़े रहिए वीडियो के साथ, हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। दराज से कोई फेक चीज़ नहीं आती, अगर आ भी जाती है तो रिटर्न हो जाती है, ठीक है। तो दोस्तों, हमारे सामने है ये कूलिंग फैन। वाह क्या बात है, ये आ गया कूलिंग फैन हमारा। देखिए इसकी लुक चेक करिए, ये कितना अच्छा है, क्लासिक है। देख सकते हैं आप लोग, ये टाइप सी पोर्ट है। और क्या क्या चीज़ है इसके साथ एक ये केबल है टाइप सी वाली। और इसके साथ एक मैनुअल है जो कि चाइना की ज़ुबान में लिखा हुआ है, हमको ये नहीं पढ़ना आएगा। तो हम इसको टेस्ट करते हैं। तो अभी हम इनको करने लगे हैं टेस्ट। अभी हम लीड लगाते हैं। तो दोस्तों, हमने लगा लिया है केबल लगा ली है। और जो है हम अब वीडियो को जो है कूलिंग फैन को लीड लगाने लगे हैं। तो हम लगा के देखते हैं। ये लीड लग चुकी है और हम इसको बटन को दबाते हैं। वर्क कर रहा है, लेकिन मैनुअल मैंने पढ़ा है, उसमें 3 ऑप्शन है। 1 पे ये स्लो चलता है, दूसरे पे ये तेज़ चलता है, और एक बार फिर बटन दबाने पर ये फुल तेज़ हो जाता है। वाह क्या बात है, अच्छी कूलिंग है इसकी। तो इसके 3 ऑप्शन है बटन के, जो भी खरीदना चाहता है ना, 3 ऑप्शन है। इसका नाम है DLA 8। मीमो का ये है DLA 8। तो इसकी कूलिंग फैन तो देख सकते हैं आप। ये देखिए आपके सामने पानी आ चुका है इस पे, ये आप लोग देख सकते हैं। तो फाइनली ये हमारा TMO का है कूलिंग फ़ैन। इसकी क्लासिक देखें, और लाइट वगैरह भी इसकी चेक कर सकते हैं आप लोग। तो ये बहुत ही अच्छा है। अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो दराज से ले सकते हैं, और किसी दुकान से भी ले सकते हैं इसका नाम बता कर। तो कैसी लगी अच्छी वीडियो? वाह क्या बात है, सो कूल, एकदम बर्फ़ की तरह ठंडा कर देता है। वाह क्या कूलिंग है। तो जिससे भी लेना हो, ये है इसका बॉक्स, मीमो का DLA 8। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, शुक्रिया।